मार्च 28, 2025 को एक शक्तिशाली 7.7 मैग्नीट्यूड का भूकंप म्यांमार के केंद्र में मंडले के पास आया, जिससे दक्षिण पूर्व एशिया में व्यापक क्षति और जनहानि हुई। भूकंप की तरंगें बैंकॉक, थाईलैंड तक महसूस की गईं, जिससे शहर में महत्वपूर्ण विनाश हुआ। बैंकॉक में चतुचक मार्केट के पास एक निर्माणाधीन 30 हर मंजिला भवन भूकंप की तरंगों के कारण कोलैप्स हो गया। इस कोलैप्स में कम से कम एक पुष्टि की गई मौत हुई और दर्जनों श्रमिकों के मलबे के नीचे फंसे होने का डर है। भूकंप का केंद्र मंडले के पास होने के कारण म्यांमार में गंभीर विनाश हुआ।